I
You are now unmuted. Amish sir, just 1 minute. Amish sir. Come here. You are now muted. PPT this way. Download what are your files? I think already downloaded. No, yeah, so download. PDF. What is going on? Around 80 PPTs. You are now unmuted. Camera is going up. Very good morning to all of you. आवाज आ रहा है आप लोगों को? Everything all right? Okay, done. Good. I think it was some technical issue or maybe slow speed of net. The class was not started at right time, 11:05. So, any concerns regarding last class? And belated very happy new year to all of you. Are you revising? Okay, so I am not asking the last class's questions because time is 11:10. We have only 50 minutes. So, just going to start the first question today. Which state government has unveiled
The farmers' registration and unified beneficiary information system, that is FRUITS, an e-governmental portal. Chitish B, Karnataka. Okay, Chitish. Swati, good. So it is Karnataka government which has unveiled the farmers registration and unified beneficiary information system FRUITS. एक ई गवर्नमेंटल पोर्टल है जो एक रिपोजिटरी क्रिएट करेगा. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिपोजिटरी? कैन एनीवन टेल मी रिपोजिटरी? यस इट इज ऑफ फार्मलैंड और इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू लोन डिटेल्स. उसका कितना, किस टाइप का लैंड है, ओके, और कितना एकर लैंड है, देन कभी उसने पहले लोन लिया है या नहीं लिया है, रिगार्डिंग दैट. सो एक यूनिक नंबर प्रोवाइड होगा फार्मर्स को और उसके बिहाफ पर ये उसकी इंफॉर्मेशन एक्सेस कर ली जाएंगी बाय द बैंक और एनी अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट. ओके, रिपोजिटरी होता है एक प्लेस वेयर थिंग्स कैन बी स्टोर्ड. ओके, अ प्लेस वेयर थिंग कैन बी स्टोर्ड. सो ऑल फार्मर्स विल बी रजिस्टर्ड on this portal and should be provided an identification number. जैसे आधार कार्ड होता है उसका एक यूनिक नंबर होता है, ऐसे ही यहाँ पर एक आइडेंटिफिकेशन यूनिक नंबर प्रोवाइड होगा फार्मर्स को, जिससे उनकी डिटेल्स वगैरह ईजिली फैच कर ली जाएंगी और जो हैसल फ्री ट्रांजेक्शन इसे बना दिया जाएगा. मतलब इमिडिएटली उनको लोन ग्रांट किया जा सकता है और सारे रिकॉर्ड्स को एनालाइज किया जा सकता है. नाउ रिलायंस टू बिल्ड वर्ल्ड लार्जेस्ट जू वेयर In which state? Option A, Manju. Gujarat, Jamnagar. Okay, यहाँ पर place भी mention कर दिया है. So world largest zoo. किस sense में world का largest zoo Reliance बनाने जा रहा है? मतलब largest का meaning यहाँ पर in sense of area है या number of animals, birds, just like that. क्या है? Chitish animal, okay, means zoo will be built based on animals, birds, okay, different species all over across the world. वहां से मतलब different species को collect किया जाएगा और एक different segments में put कर दिया जाएगा, just like frog house, okay, segregate कर दिया जाएगा. Just like insectarium, जहां पर insects से related place बना दिया जाएगा. Aquatic kingdom, land of rodent, okay. So इस तरह के मतलब कई सारे different segment, especially on a scale of animals. So Reliance Industries is building one a world largest or biggest zoo in Gujarat's Jamnagar. A species of animals at particular one place. Charge diya gaya hai Mukesh Ambani ke chote bete ko. Okay. Sport Ministry has approved inclusion of 4 indigenous games. Gatka, Kalaripayattu, Thangta and Mallakhamba as part of 2021 Khelo India Youth Game in Haryana. So what is Gatka? Can anyone explain? इनको revive करने के लिए ज्यादातर ये traditional sports कह सकते हो या martial art कह सकते हो इनको. Okay, इनको rejuvenate करने के लिए ये sports ministry ने एक action लिया है to be included in Khelo India Youth Game 2020-21. जो हरियाणा में ऑर्गेनाइज होगी. एट विच प्लेस? पंचकुला. सो दिस इज गटका.
हाँ आदर्श ये ऐड होते रहते हैं, लेकिन अभी 2021 के लिए जो फोकस है या जो ऐड किया गया है, ठीक है, हर बार मतलब कोई ना कोई इवेंट्स वगैरह जो भी सिग्निफिकेंट होती है डिफरेंट स्टेट्स के, उनको ऐड कर लिया जाता है। सो गट का कैन एनीवन एक्सप्लेन आदर्श, यस का वंस, व्हाट इज दिस गट का? ये एक पंजाब में ट्रेडिशन है, स्पेशली ओरिजिनेटेड इन पंजाब, सिख ट्रेडिशन है। ओके सो इसको मार्शल आर्ट एज वेल एज मतलब फॉर द पर्पज ऑफ डिफेंस एंड फॉर द पर्पज ऑफ स्पोर्ट, दोनों तरह से इसे सिख कम्युनिटी के लोग जो है वो प्रैक्टिस करते हैं। ओके देन कलारी पट्टू, व्हाट इज दिस? आई थिंक अगर विद्युत जामवाल जो बॉलीवुड एक्टर है उनको देखा हो तो कई बार एक दो मूवी में उन्होंने मतलब इस मार्शल आर्ट को प्ले किया है। ये केरला से ओरिजिन ओरिजिन हुई है, यूपीएससी में भी पहले पूछा जा चुका है इसके बारे में। लेकिन अक्रॉस द वर्ल्ड, ऑल ओवर वर्ल्ड जो है इसको डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर प्रैक्टिस किया जाता है। सरदार गटका खेलते हैं वंस। ओके देन थांगटा, थांगटा जो है वो मणिपुर की मार्शल आर्ट है, ठीक है, थांगटा मणिपुर, मार्शल आर्ट ऑफ मणिपुर। एंड मल्लखंबा, जैसे यहाँ पर आपने देखा होगा आई थिंक सोनू सूद को किसी मूवी में पार्टिसिपेट करते हुए, या फिर यहाँ पर देख रहे हो ये मल्लखंबा है, इसके ऊपर लोग अपनी स्किल्स वगैरह शो करवाए, दैट इज थांगटा मणिपुर। और ये मल्लखंबा जो है स्पेशली ज्यादा पॉपुलर है एंड मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। एक पोल होता है, उसके ऊपर मे बी ग्रुप होता है या इंडिविजुअल परफॉर्म कर रहा होता है, बैलेंस बना रहा होता है बॉडी को। दैट इज वेरी टिपिकल फॉर एन ऑर्डिनरी पर्सन। हु हैज बिकम द फर्स्ट इंडियन टू रजिस्टर 50 गोल कंट्रीब्यूशन इन आईएसएल? व्हाट इज दिस आईएसएल? इंडियन सुपर लीग। सो आंसर इज ए सुनील छेत्री, ही हैज बिकम द फर्स्ट पर्सन फ्रॉम बंगलुरु फुटबॉल क्लब। ओके जो उड़ीसा फुटबॉल क्लब से विन 2-1 से विन हुई है इंडियन सुपर लीग, ये सुनील छेत्री जो है फर्स्ट इंडियन प्लेयर बन गए इन द हिस्ट्री टू रजिस्टर 50 गोल्स, जिसमें 42 गोल्स जो है इनके इंडिविजुअल है और 8 विद द असिस्टेंस। नाउ हु हैज टेकन ओवर एज न्यू एसोचैम प्रेसिडेंट? व्हाट इज दिस एसोचैम? क्षितिज बी, आई थिंक इस बार तो शायद सही नहीं हो क्षितिज आप। अंजलि बी, एनीवन एल्स? पूर्वी, अमनेश, यशका, विनीत अग्रवाल, एसोचैम। ओके चैम्बर ऑफ कॉमर्स, एक्चुअली इट इज अ नॉन गवर्नमेंटल ट्रेड एसोसिएशन, नॉन गवर्नमेंटल ट्रेड एसोसिएशन। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। ओके ये जनरली इंटरेस्ट शो करता है ट्रेड एंड कॉमर्स इन इंडिया, इंटरेस्ट ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स इन इंडिया।
So, Managing Director, Logistics, Major Transport Corporation of India Limited, Vineet Agrawal has taken over as the new President of ASSOCHAM, Associated Chamber of Commerce and Industry of India. Who is the author of book Ayodhya? जनरली कोई बीजेपी से ही बिलोंग करेगा या आरएसएस से हो सकता है. अयोध्या के ऊपर अगर कोई बुक लिखा है. आई कैन गिव यू हिंट, ही इज स्टेट वाइस प्रेसिडेंट ऑफ महाराष्ट्र. वो तो महाराष्ट्र के पार्टी प्रेसिडेंट हो जाएंगे. आप देवेंद्र फडणवीस की बात कर रहे हो, लीडर ऑफ अपोजिशन और फॉर्मर सीएम ऑफ महाराष्ट्र. डी मोहन भागवत. ओके, मतलब ये नाम आप लोगों के लिए डाले गए कंफ्यूज करने के लिए. देखो ना, तो ये स्टेट वाइस प्रेसिडेंट है महाराष्ट्र का, पार्टी वाइस प्रेसिडेंट मोहन भागवत, ना देवेंद्र फडणवीस है. तो आपके पास दो सिमिलर नेम बचे, माधव भंडारी और मधुर भंडारकर. मधुर भंडारकर ये बॉलीवुड से बिलोंग करते हैं. ओके, स्क्रिप्ट राइटर, डायरेक्टर. ओके, और कई सारी अचीवमेंट्स हैं. सो एक ही ऑप्शन बचता है बाय द मेथड ऑफ इलिमिनेशन, दैट इज माधव भंडारी. सो ये फडणवीस ने रिलीज किया इस बुक को. इट इज अबाउट रिवाइवल ऑफ हिंदूज, हिंदू कम्युनिटी. ओके, इन्होंने कहा है राम टेम्पल इज द फाइट टू अवेकन द हिंदू कम्युनिटी. अयोध्या सिचुएटेड ऑन द बैंक ऑफ विच रिवर, कैन यू टेल मी? ये तो लास्ट टाइम जब क्रूज के बारे में हमने डिस्कस किया था कि एक क्रूज जो है टूरिज्म पर्पस के लिए बनाया जाएगा, तो उस समय बताया था आपको. प्रपति बंसल सरयू रिवर. ओके, दैट्स ऑल राइट. विंटर सोल्स्टिस ऑफ 2020 ऑन दिसंबर 21 कोइंसाइडेड विद अ स्पेशल एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट दैट इज कॉल्ड एज ग्रेट कंजंक्शन. व्हाट इज ग्रेट कंजंक्शन, कैन एनीवन एक्सप्लेन? ये काफी समय के बाद में जनरली हम ऑब्जर्व करते हैं, टू आफ्टर 20 ईयर्स. लेकिन इस तरह का कंजंक्शन सेंचुरीज में जाकर ऑब्जर्व होता है. ठीक है, टिल 2080 तक शायद अब ये पॉसिबल नहीं है इस तरह का. जनरली जो हम ग्रेट कंजंक्शन 20 ईयर्स की बात कर रहे हैं, वो जुपिटर जो है ओवरटेक कर लेता है सैटर्न को, ज्यादातर 20 साल में मतलब ऐसा फिनोमिना देखने को मिलता है. लेकिन इस बार जो विंटर सोल्स्टिस है वो कोइंसाइड हुआ है विद स्पेशल एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट ग्रेट कंजंक्शन. एंड इट इज नॉट द जुपिटर और सैटर्न, इट इज समथिंग एल्स. अच्छा, जस्ट टेल मी व्हाट इज विंटर सोल्स्टिस. सोनाली पूर्वी, व्हाट इज विंटर सोल्स्टिस? आपने शायद वो तो पढ़ लिया होगा ज्योग्राफी में, इतना तो आइडिया होगा. और नहीं भी पढ़ा है तो ये क्लास 6 की इवेंट है आई थिंक सो, तो आपको आइडिया होना चाहिए. लॉन्गेस्ट नाइट एंड शॉर्टेस्ट डे इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है. द लोकेशन ऑफ सन, फार्देस्ट फ्रॉम वन ऑफ द पोल, नॉर्दर्न पोल. और जस्ट ओवरहेड टू ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन. इक्वल ड्यूरेशन ऑफ डे एंड नाइट. आदर्श तुक्का मार रहे हो, ये इक्विनॉक्स की कंडीशन होती है. इन मार्च अराउंड 21 मार्च के आसपास, मतलब आगे पीछे दिन एक दो दिन वेरी करते रहते हैं. और 23 सितंबर के आसपास विंटर सोल्स्टिस, मतलब विंटर में रिमेम्बर करो कि जो शॉर्टेस्ट डे हो, और शॉर्टेस्ट डे जो है जनरली दिसंबर में होता है, फ्रॉम 19 to 23 दिसंबर, कभी भी हो सकता है. इस बार जो है दिसंबर 21 को था.
ओके सो इट विल बी व्हाट. देखो ग्रेट कंजंक्शन जो बोलते हैं यहां पर, अभी देखो ये जुपिटर और सैटर्न, ये क्लोज क्लोजेस्ट इनके बीच में डिस्टेंस थी. ठीक है, जब दो प्लेनेट्स के बीच में डिस्टेंस जो है क्लोजेस्ट होती है या एक प्लेनेट दूसरे को ओवरटेक कर लेता है तो उसको हम ग्रेट कंजंक्शन बोलते हैं, जुपिटर एंड सैटर्न. सो इस बार भी वही है कि मतलब जुपिटर और सैटर्न ने मैं कंजंक्शन हुआ. सो क्लियर. अच्छा, विच स्टेट गवर्नमेंट हैज ग्रांटेड परमिशन टू होल्ड, यस आंसर ए क्षितिज, इसकी बात कर रहे हो या कोई और है आपका? यस आंसर ए जी, एंड दैट वाज टू चेक योर कॉन्फिडेंस कि आप जुपिटर सैटर्न में कॉन्फिडेंस हो या नहीं हो, उसके बारे में वो स्टेटमेंट दिया गया था. ओके विच स्टेट गवर्नमेंट ग्रांटेड परमिशन टू होल्ड पॉपुलर बुल टैमिंग स्पोर्ट. आई थिंक ये तो सभी को पता ही होगा, निवेदिता. इसमें भी आदर्श निवेदिता मिस्टेक कर रहे हो. और भी कुछ जल्लीकट्टू के बारे में तो आपने आई थिंक मैक्सिमम लोगों ने सुना होगा, 2016 वगैरह में इसको पेटा की वजह से, मतलब पीपल एंड एथिकल ट्रीटमेंट ऑफ एनिमल्स, इस ऑर्गेनाइजेशन की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने बैन कर दिया था कि कहीं ना कहीं एनिमल बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं इसमें. ठीक है, बुल टैमिंग होती है, मतलब कई सारे लोग मिलकर के ग्रुप में एक बुल को टैम करते हैं, उसको कंट्रोल करते हैं. ठीक, सो इट इज तमिलनाडु. ये आई थिंक साउथ इंडिया में वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर एक स्पोर्ट इवेंट है, जो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने एक ऑर्डिनेंस पास किया इन 2017, और उसके बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी अप्रूवल दे दिया कि विद सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस, विद लेसन द सर्फिंग ऑफ सफरिंग ऑफ एनिमल्स, हम इस स्पोर्ट्स को अलाउ कर कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि इससे बहुत सारी इकोनॉमी एज वेल एज कल्चर, लोगों के सेंटीमेंट काफी कुछ कनेक्टेड है फ्रॉम अ वेरी लॉन्ग टाइम पीरियड. ठीक है, तो ये इस तरह की इवेंट होती है. सो तमिलनाडु गवर्नमेंट हैज ग्रांटेड परमिशन टू होल्ड पॉपुलर बुल टैमिंग स्पोर्ट्स जल्लीकट्टू नेक्स्ट ईयर, मीन्स 2021. ओके, विद सर्टेन रिस्ट्रिक्शंस. रिस्ट्रिक्शंस इन्होंने स्टेट गवर्नमेंट ने जो इम्पोज किया है, सपोज 150 प्लेयर्स, इससे ज्यादा अलाउ नहीं किए जाएंगे. वाट एवर वॉज द गैदरिंग इन 2019, ओके, जो भी गैदरिंग थी उसका 50%, नॉट मोर देन दैट, विल बी अलाउड. कोविड नेगेटिव सर्टिफिकेट्स सभी प्लेयर्स का मैंडेटरी कर दिया है. तो इस तरह के कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं उनके साथ में, मतलब स्टेट गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया है जल्लीकट्टू को. Who has taken over the chairman of International Business Machines Corp from 1st January 2021? Arvind Krishna or someone else? It is Arvind Krishna, the CEO of IBM. इनको चार्ज मिल गया फ्रॉम 1st जनवरी. हु हैज अनाउंस्ड द रेफरेंडम टू एड फाइट अगेंस्ट द क्लाइमेट चेंज एंड नीड टू प्रिजर्व द एनवायरमेंटल इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन. एनवायरमेंट इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन मींस क्लाइमेट चेंज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया जाएगा, उसके लिए सर्टेन आर्टिकल्स या सर्टेन क्लॉज विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन विल बी एडेड बाई विच कंट्री. इट इज वन ऑफ द मोस्ट लीडिंग कंट्री विथ रेस्पेक्ट टू द क्लाइमेट चेंज. 2015 में अगर आपको क्लाइमेट डील या एग्रीमेंट पता हो तो आप इसको इजिली टैकल कर सकते हैं. सो हेयर
प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्रीज के नाम दिए गए हैं। इमैनुअल मैक्रोन का ये मानना है कि जो भी अभी रिसेंट इनिशिएटिव फ्रांस गवर्नमेंट के द्वारा लिए गए हैं वो सफिशिएंट नहीं है। फर्दर देयर इज अ रिक्वायरमेंट टू ऐड क्लाइमेट क्लॉज इनटू द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, फ्रांस के कॉन्स्टिट्यूशन में इनको ऐड किया जाएगा जो भी टारगेट है कार्बन एमिशन को रिड्यूस करने के लिए या क्लाइमेट चेंज को प्रिवेंट करने के लिए या टेम्परेचर मोर देन 2 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज ना हो फ्रॉम 1990 या फिर एक टारगेट अप टू 40% कार्बन रिडक्शन हो। सो इस तरह के प्रोविजंस जो है वो फ्रांस गवर्नमेंट ऐड करेगी। और अभी एक वोटिंग होगा फ्रांस के लेजिस्लेचर हाउस में। ठीक है, उसके बाद में एक रेफरेंडम के लिए अलाउ कर दिया जाएगा, पब्लिक जो है वो रेफरेंडम में वोट करेगी कि ये इंक्लूड होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आई थिंक रेफरेंडम आप लोगों को क्लियर होगा, डायरेक्ट डेमोक्रेसी के कुछ मेथड हैं, रेफरेंडम हो गया, इनिशिएटिव हो गया, प्लेबिसाइट हो गया। ठीक है, ये कुछ मेथड है, सो दैट विल बी पार्ट ऑफ पॉलिटी, मैं डिस्कस नहीं करने जा रहा हूं। Which country has been announced as the host for International Basket Federation Asia Cup in 2021? कौन सी कंट्री है? Once Indonesia. Anyone else? Anjali. Or India? Indonesia, yes. So Indonesia has announced to host International Basketball Federation Asia Cup in 2021. Okay, ये पहले 1993 में होस्ट किया गया था इंडोनेशिया के द्वारा, अब फिर 2021 में, मतलब इट इज सेकेंड टाइम इंडोनेशिया इज गोइंग टू होस्ट दिस। इन 2023 इंडिया विल दिस इंडोनेशिया विल ऑल्सो को होस्ट दिस इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन विद जापान फिलीपींस। ओके, सो ये काफी इंपॉर्टेंट होगा टू डेवलप बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडोनेशिया। किरण ये ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर अर्जुन मुंडा इनॉग्रेटेड ट्राइब्स इंडिया शोरूम। दो सिटी में इन्होंने स्पेशली फॉर द ट्राइबल पीपल के लिए शोरूम को इनॉग्रेट किया है। वेयर दे आर इन कोलकाता एंड ग्वालियर। ट्राइबल पॉपुलेशन इज अराउंड हाउ मच? 8%। इस शोरूम से उनसे रिलेटेड उनकी जो कल्चर है जो आर्ट है उससे रिलेटेड गुड्स वगैरह को वहां पर सेल के लिए रखा जाएगा जिससे कि इसको प्रिजर्व किया जा सके और इसको प्रमोट किया जा सके अमंग ट्राइबल एज वेल एज नॉन ट्राइबल पीपल। ऑन नेताजी सुभाष चंद्र बोस 125th बर्थ एनिवर्सरी इन 2022 कल्चर मिनिस्ट्री इज प्लानिंग अ म्यूजियम। कहां पर होगा? अब बर्थ प्लेस अगर आप जानते हैं नेताजी का तो आई थिंक आंसर देना काफी इजी है। बिच्छा स्वाति, देखो दिल्ली लखनऊ पोर्ट ब्लेयर यहाँ कुछ होगा नहीं, सो आंसर इज वेरी इजी, कोलकाता। ये अमित शाह के अंदर में एक कमेटी बनाई गई है जो अमित शाह चेयरमैनशिप कर रहे हैं उसकी, और कमेटी ने डिसीजन लिया है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125th बर्थ एनिवर्सरी पर एक म्यूजियम डेवलप किया जाएगा कोलकाता में। Which country is going to host Global Film Summit in 2021? Global Film Summit. Chitiz, India. Purvi. Swati. India. Yes, it is India. India will host a global media film summit
in 2021, okay, और ये सेट करेगी स्पेशल पेविलियन एट केन्स इन 2022, ठीक है, 2022 में वो आए. इट इज केन्स फिल्म फेस्टिवल 75th ईयर सेलिब्रेशन एज वेल एज 2022 इज 75th ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस. ओके, सो इसलिए इंडिया सेटअप करेगी स्पेशल पेविलियन एट केन्स इन 2022, क्योंकि 75-75 दोनों मैच कर रहे हैं. इंटरसेप्टर बोट बिल्ट बाय लार्सन एंड टर्बो कंपनी जॉइन इंडिया कोस्ट इन विच स्टेट टू प्रोटेक्ट कोस्ट और एनी थ्रेट. अंजलि जैन विशाखापट्टनम. किसी को नहीं लग रहा है कि गुजरात होना चाहिए या मुंबई होना चाहिए. उधर से ज्यादा इन्फिल्ट्रेशन के चांसेज होते हैं या बोट वगैरह स्मगलिंग वगैरह. नहीं, यस और नो? सो इट इज गुजरात. इंडियाज फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर स्किल डेवलपमेंट एंड पावर सेक्टर वॉज इनॉग्रेटेड वेयर. It is a first of its kind center of excellence for skill development in power sector inaugurated in Gurgaon. लोगों को यहां पर skills provide की जाएगी. Okay. Recently, which country has become 23rd member of Indian Ocean Rim Association? ये कौन सी country है जो मतलब अभी recently add हुई है Indian Ocean Rim Association? Chitish Franch. Anyone else? Vyashka. So it is France. देखो ये Indian Ocean Association के members हैं यहाँ पर, ठीक है. So France जो है 23rd member बना है Indian Ocean Rim Association का. Who has taken charge as the chairman of National Highway Authority in India? That is senior IAS official has taken charge as chairman of National Highway Authority. Sukhveer Singh Sandhu or Arvind Subramanian? Once A. Sukhveer, alright. So senior IAS officer Sukhveer Singh Sandhu took over charges as a chairman of National Highway Authority. Okay. इन्होंने नागेंद्र नाथ सिन्हा को replace किया और succeed किया. The Prime Minister Narendra Modi accepted invitation to be part of G7 meeting 2021. Will be chaired by. देखो आपस में interchangement हुआ है. G7 meeting ये country chair कर रही है जिन्होंने मोदी जी को invite किया और मोदी जी ने रिपब्लिक डे पर इनको इनवाइट किया. सो कौन सी कंट्री है? हमारा चीफ गेस्ट कौन होगा रिपब्लिक डे पर 26 जनवरी? कैन एनीवन टेल मी? यूके, बोरिस, दीक्षा. तो आपको आंसर मिल गया है, बोरिस जॉनसन. शायद वो कोविड स्ट्रीम जो रन हो रही है यूके में वो ना लेकर आएंगे, ठीक है. होप सो. सो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी एक्सेप्टेड द इनविटेशन ऑफ ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन टू बी पार्ट ऑफ G7 मीटिंग और ही एक्सेप्टेड द इनविटेशन ऑफ इंडियन गवर्नमेंट टू बी पार्ट ऑफ चीफ गेस्ट ऑन रिपब्लिक डे. So Indian entrepreneur who has won the prestigious Young Champions of Earth 2020 prize given by UN Environment Agency. इसमें आप नाम को recognize करके easily select कर सकते हो Indian entrepreneur को. Yes. इसका answer तो दे दो. Option B, Swati. एक ही नाम इंडियन लग रहा है ना, विद्युत मोहन. बाकी सब तो फॉरनर नहीं है.
सो विद्युत मोहन को ये प्राइज मिला है, यंग चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड 2020। रीजन क्या है, इन्होंने कुछ साइंटिफिक टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन किया है जिससे स्टेबल बर्निंग, ठीक है, या एनर्जी कंजर्वेशन क्रिएशन, जो फार्मर्स का रेसिड्यू वगैरह होता है उसमें हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनको ये अवार्ड मिला है। विज्ञान यात्रा, विज्ञान यात्रा क्या है, नाम से जैसे सजेस्ट हो रहा है, एक प्रमोशनल इवेंट है और एक्टिविटीज है जिसमें लोग पार्टिसिपेट करेंगे अक्रॉस द कंट्री अराउंड 30 लोकेशंस पर, टू इंक्रीज द साइंटिफिक टेम्परामेंट, वैज्ञानिक दृष्टिकोण को मतलब प्रमोट किया जाएगा, ऑफ इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल जो दिसंबर 22 से 25 में ऑर्गेनाइज किया गया था, उस समय पर ये यात्रा का मोटिव था कि एक साइंटिफिक टेम्परामेंट लोगों के अंदर डेवलप हो। राजनाथ सिंह इनॉगरेटेड इंडियाज फर्स्ट हाइपरसोनिक विंड टनल इन विच सिटी। हाइपरसोनिक का मतलब स्पीड जो साउंड की है उससे ज्यादा इसकी स्पीड होगी, अराउंड 5 मैक से लेकर 12 मैक तक। हैदराबाद, ओके, सो इट इज इन हैदराबाद। देखो इंडिया जो है वो थर्ड कंट्री ऐसा बना है जिसमें मतलब हाइपरसोनिक विंड टनल डेवलप हो रहा है, डेवलप हुआ है, ठीक है। अमेरिका रसिया, इनके पास ऑलरेडी हाइपरसोनिक विंड टनल है, हमारे पास ये मतलब वर्ल्ड थर्ड कंट्री अचीवमेंट है। ओह मिजोरम, रिटन बाय गवर्नर ऑफ मिजोरम। मैंने आपको आंसर दे दिया, जस्ट टेल मी हु इज द गवर्नर ऑफ मिजोरम, जिन्होंने ओह मिजोरम लिखी है स्पेशली टू प्रमोट टूरिज्म, टू प्रमोट इट्स कल्चर, टू प्रमोट सेवरल साइट्स। ओह मिजोरम, क्षितिज सी, श्री तरन पिल्लई, ओके, ये गवर्नर है मिजोरम के, जो वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी ने रिलीज की है ओह मिजोरम बुक, श्री पी एस श्रीधरन पिल्लई के द्वारा लिखी गई है। सो इसमें जो भी मिजोरम्स के कलरफुल फेस्टिवल हैं, फोक म्यूजिक है, एनर्जेटिक डांस हैं, ठीक है, एक ट्रूली यूनिक जो मिजोरम की कल्चर है उसके बारे में काफी कुछ एक्सप्रेस किया गया है और टूरिज्म को भी ध्यान में रखा गया है। नेहरू जियोलॉजिकल पार्क, फर्स्ट इन इंडिया टू गेट आईएसओ सर्टिफिकेट, इज सिचुएटेड इन, देखो इसको आईएसओ सर्टिफिकेट मिल गया है, सो इट इज फर्स्ट जियोलॉजिकल पार्क इन इंडिया। ये कहां पर सिचुएटेड है, अगेन आंसर विल बी अंजलि जैन, यस इट इज हैदराबाद। सो नेहरू जियोलॉजिकल पार्क इन हैदराबाद गेट आईएसओ सर्टिफिकेट, ये किसके लिए दिया जाता है, क्वालिटी मैनेजमेंट एंड स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट, क्वालिटी मैनेजमेंट के लिए। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हैज सेट अप अ डेडिकेटेड स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस कंट्रोल सेंटर नेम्ड नेत्रा, ओके, एट इट्स आईएसटीआरएसी कैंपस एट पीनिया इन बंगलुरु। सो नेत्रा इसरो के द्वारा बंगलुरु में सेटअप किया गया है, टू ट्रैक, टू डू एनालिसिस, टू मॉनिटर, ओके, और टू कलेक्ट डाटाज और एसएसए की एक्टिविटीज को कैप्चर करने के लिए, ट्रैक करने के लिए। स्पाइस मनी लिमिटेड हैज अपॉइंटेड हुम एज द ब्रांड एम्बेसडर, कौन बन गया है ब्रांड एम्बेसडर, कई सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने इनको अवार्ड भी दिया है। वन ऑफ द मोस्ट बॉलीवुड पॉपुलर एक्टर ड्यूरिंग कोविड टाइम,
जो पब्लिक की सिंपैथी या पब्लिक हेल्प के लिए सबसे ज्यादा पॉपुलर हुआ है. वंस आइडिया मिल गया आपको, दैट इज सोनू सूद. आई थिंक तेलंगाना में कुछ लोगों ने इसका एक टेंपल भी कंस्ट्रक्ट कर दिया. वहाँ के कुछ लोगों को इन्होंने एक ट्रैक्टर वगैरह भी गिफ्ट किया था. ठीक है. और ऐप वगैरह डेवलप किया था इन्होंने, काफ़ी लोगों को रोजगार वगैरह में हेल्प की है, काफ़ी लोगों को फूड वगैरह या फोन वगैरह गिफ्ट किए थे उस समय पर ड्यूरिंग लॉकडाउन टाइम. सो स्पाइस मनी इनको अपॉइंट किया है एज ब्रांड एम्बेसडर. ये जो है इक्विटी होल्डर होंगे 2%. एक तो डेप्ट बॉन्ड पेपर्स होते हैं, एक इक्विटी होती है. ठीक है. तो इनका जो शेयर होगा वो 2% होगा. सो ये डील हुई है बिटवीन स्पाइस एंड सोनू सूद. विच ऑर्गेनाइजेशन हैज बीन अवार्डेड विद द प्रेस्टिजियस गोल्डन पीकॉक एनवायरमेंट मैनेजमेंट अवार्ड फॉर ईयर 2020 स्पेशली इन फील्ड ऑफ स्टील. ये अवार्ड जो है गोल्डन पीकॉक एनवायरमेंट मैनेजमेंट अवार्ड दिया गया है. अभी भी मैंने जब स्टील कहा तो PSU कौन सा ऐसा मतलब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो स्टील्स वगैरह को डील करता है, तब तो सभी का आंसर आ जाना चाहिए. नहीं, स्टील अथॉरिटी एंड इंडिया लिमिटेड सेल. अच्छा, हु हैज बीन रिसेंटली डिक्लेयर्ड एज द विनर ऑफ 2020 कमला देवी चट्टोपाध्याय NIF book prize for a checkered brilliance the many lives of VK Krishna Menon. VK Krishna Menon ke bare mein matlab isme kafi kuch, ek politician especially belongs to Congress party. He was the former union minister for rural development. Itna main help kar sakta hu. Now you can answer. वंस क्या होगा आंसर? नेहा, पूर्वी गुप्ता. कुछ लोग तो बिल्कुल ही पार्टिसिपेट नहीं करते हैं. चितेश, व्हाट विल बी द आंसर? जयराम रमेश. जयराम रमेश ने एक ये बुक राइट की थी और दूसरी बुक लाइट ऑफ एशिया है जिसके बारे में उनको मतलब अभी मतलब पेंगुइन के द्वारा रिलीज होगी वो बुक. ठीक है. और चेकर्ड ब्रिलियंस के लिए इनको कमला देवी चट्टोपाध्याय अवार्ड मिला है. तो दोनों ही बुक इनकी इम्पोर्टेंट है. लाइट ऑफ एशिया जो मतलब especially the peoples of thinking about the Buddha's teaching उनके बारे में narrate करेगी stories को. Which of the following bank has launched FX for you that enables its entire internet banking users to handle forex transaction hassle free. मतलब जो भी remittances वगैरह है उनको इजीली एक्सेप्ट किया जा सकता है. ठीक. मतलब हैसल फ्री ट्रांसैक्शंस, फॉरेक्स को रेमिटेंसेस को रिसीव करने में काफ़ी प्रॉब्लम्स वगैरह आती हैं. तो ये एक बैंक ने स्टेप लिया है कि शायद उन लोगों की जो डॉलर रिसीव करते हैं, यूरो रिसीव करते हैं, मदद हो सके. SBI एक पब्लिक सेक्टर बैंक है और वो शायद ऐसे इनिशिएटिव नहीं ले रहा है ना. So it is ICICI Bank. Canara Bank. It is Canara Bank, not ICICI. ठीक है. Canara Bank has launched Forex for you. Its entire internet banking users to handle Forex transactions hassle free. Forex remittances through internet banking with the development eligible customer will be able to undertake all the remittances. India mein bahut zyada aata hai, kai baar China lead karta hai to kai baar India lead karta hai. Theek hai. Remittances mein specifically
Which country has signed an agreement with Sea Ganga to develop sludge management framework in India? अभी रिसेंटली एग्रीमेंट हुआ है कि जो भी स्लज गंगा में है, ठीक है, उसको मैनेज करना, आउट करना, ये किस कंट्री के साथ में एग्रीमेंट हुआ है? नॉर्वे और इजराइल? नॉर्वे. स्वाति, सो नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूट, ठीक है, ये नॉर्वेज गवर्नमेंट के साथ में, स्पेशली ये नॉर्वेजियन इंस्टीट्यूट के साथ में एग्रीमेंट हुआ है ऑन द बिहाफ ऑफ नॉर्वे गवर्नमेंट विद सी गंगा फॉर डेवलपमेंट ऑफ स्लज मैनेजमेंट फ्रेमवर्क इन इंडिया. ये एग्रीमेंट साइन हुआ है ड्यूरिंग द इंडियन वाटर इम्पैक्ट 2020 समिट. ओके, अपॉइंटमेंट कमेटी अप्रूव्स हु एज द फॉलोइंग ITBP एडिशनल डायरेक्टर जनरल? कौन है? बिपिन रावत हैं, ये तो CDS हो गए, है ना, ये तो होंगे नहीं, तो बचे तीन लोग, मनोज सिन्हा रावत या कोई और? आंसर इज गोइंग टू मनोज सिन्हा रावत. सो अपॉइंटमेंट कमेटी ने इनको मतलब एडिशनल डायरेक्टर जनरल ऑफ ITBP इंडियन तिब्बतन बॉर्डर पुलिस का ADG बना दिया. विच ऑफ द फॉलोइंग हैज लॉन्च द ट्रायल प्रोजेक्ट ऑफ हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम? ये हॉस्पिटल मैनेजमेंट मतलब लोगों को हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी बाय हूम? सी, ओके, एनीवन एल्स? सो ये एक इंडियन रेलवे का इनिशिएटिव है जिसने ट्रायल बेसिस पर हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम लॉन्च किया है, ठीक है, और डेवलप किया है विद द कोऑर्डिनेशन ऑफ रेलटेल कॉरपोरेशन लिमिटेड. इसका जो ऑब्जेक्टिव होगा टू प्रोवाइड बेटर हेल्थ फैसिलिटीज maintained by railway network or prioritize well-being of its workforce, जो भी रेलवे से रिलेटेड है. विच कंट्री विल होस्ट द वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप इन 2022? 2021 से शिफ्ट होकर 2022 में हो गया है ड्यू टू कोविड, सेवरल इवेंट शिफ्ट हुई हैं. ओके, सो विच इज दिस, कौन सी कंट्री है? कृतिका, इंडिया? नहीं, ये इंडिया नहीं है, या तो ऑस्ट्रेलिया हो सकता है या न्यूजीलैंड हो सकता है. क्षितिज, काफी सही आंसर आते हैं आपके हैं, लेकिन कभी कभी बड़ी इजी क्वेश्चन भी गलत होते हैं. ठीक है, दिस इज न्यूजीलैंड. सो 2022 का ICC जो वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप है वो न्यूजीलैंड में होस्ट किया जाएगा फ्रॉम मार्च टू अप्रैल. ये ओरिजिनली शेड्यूल हुआ था फरवरी में ऑर्गेनाइज करने के लिए, फ्रॉम 6 February to 7 March, बट ये पोस्टपोन्ड कर दिया गया है ड्यू टू कोविड रीजन. इट विल बी ऑर्गेनाइज्ड और होस्टेड इन 2022. नाउ जस्ट टेल मी द रैंक ऑफ इंडिया इन ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2020, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 एंड ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020. व्हाट आर द रैंक्स ऑफ इंडिया N3 में? क्या क्या रैंक है इंडिया के? वंस पहले का 131 है, आंसर सही है आपका. इंडिया कई सारी छोटी कंट्रीज से जो हमारी नाइबर कंट्रीज है उनसे ह्यूमन डेवलपमेंट में पीछे. आदर्श 81, आदर्श 81 तो नहीं है, कुछ थोड़ा सा और बढ़ो, 94 हो सकता है.
in hunger index, human capital index. Once 94, देखो 131 हो गया आपका ह्यूमन ग्लोबल इंडेक्स में, ठीक. ह्यूमन ग्लोबल इंडेक्स किस किस फॉर्मेट में मेजर किया जा सकता है, कैन यू टेल मी? मेजरमेंट ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स क्या कह लेते हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ, एजुकेशन और इनकम भी लेते हैं. ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की पोजीशन जो है 94th है. इनको आप कैसे भी रिलेट करके, मतलब सीक्वेंस वे में कोड बना करके याद कर सकते हैं. और ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स में 116th पोजीशन है. ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक एनुअल पब्लिकेशन है और एनुअल रिपोर्ट है जो एनालाइज की जाती है. नाउ इंडियन बॉक्सर हु हैज वॉन गोल्ड मेडल एट कोलोजने बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप इन जर्मनी. जर्मनी में अभी हुआ है, तीन लोगों को हमारे यहाँ गोल्ड मिला है ना, टोटल 9 मेडल मिला है. इंडिया की पोजीशन सेकेंड आई है. नाउ विच वन इज फर्स्ट वन, पहली कंट्री कौन सी है जो मतलब सबसे ज्यादा गोल्ड या सबसे ज्यादा हाई रैंकिंग पर, नंबर वन पोजीशन पर रही है? यस वंस, क्षितिश, मनु. सो सिमरनजीत कौर, इनका वेट कैटेगरी जो है वो 67 है, ठीक है. इन्होंने गोल्ड जो है विन किया है. मनीषा को भी गोल्ड मिला है, अमित पंगल इनको भी गोल्ड रिसीव हुआ है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में. 60 केजी इनको मिला है, सॉरी सिमरनजीत कौर को, 57 केजी मनीषा को मिला है, अमित पंगल को 52 केजी मिला है, ठीक है. सो इनके ये गोल्ड मेडल हैं जो मतलब डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं इनको मिले हैं. नाउ इंडिया फिनिश सेकेंड विथ 9 मेडल्स, जिसमें 3 गोल्ड हैं, 2 सिल्वर हैं, 4 ब्रॉन्ज मेडल हैं एट कोलोजने बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप. तो मतलब ये तीनों को ऑल ऑफ द एवब हो जाएगा. 60 है ये, 60 कैटेगरी, 57 और 52 तीनों इंडिया, जिसमें से आप आई थिंक वन ऑफ द इम्पोर्टेंट इज सिमरनजीत कौर, क्योंकि ज़्यादा वेट में है तो इनके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंस है. Which bank has launched a new online platform, Infinite India, for foreign firm looking to set up or expand their business in India? ये कौन सा बैंक है? ऑप्शन ए कोटक महिंद्रा नहीं होगा, SBI नहीं होगा, बचा क्या? ICICI. मतलब फॉरेन बिजनेस यहाँ पर एक्सपेंड कर सकती हैं. ऑनलाइन प्लेटफॉर्म डब्ड इनफाइनाइट इंडिया, थोड़ा सा हैसल फ्री हो जाएगा एक्सपेंशन ऑफ बिजनेसेस कंपनीज इन इंडिया. विच मिशन इज बीइंग लॉन्च्ड बाय द गवर्नमेंट टू प्रमोट द क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट्स बीइंग मैन्युफैक्चर्ड इन द कंट्री अंडर व्हाट? मेक इन इंडिया. आत्मनिर्भर और ब्रांड इंडिया. देखो ये तो बिल्कुल एलिमिनेट हो गया, क्योंकि हम यहां पर क्या कर रहे हैं, क्वालिटी ऑफ प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं. खेलो इंडिया तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो गया, क्वालिटी ऑफ स्पोर्ट्स की अगर बात करते तो मे भी हो सकता था. नाउ डिजिटल इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, आई थिंक आत्मनिर्भर भारत के बारे में आप जान सकते हो. बॉयकॉट चाइनीज प्रोडक्ट है, लॉकडाउन में मतलब एक अपॉर्चुनिटी को सीक करते हुए गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर भारत ड्यू टू ट्रेड
trade disbalances due to several other reasons or to strengthen. Domestic manufacturing. This is brand India, especially to develop or promote the quality of the products. The Brand India Mission is being launched by the government to promote the quality of product being manufactured in the country. This mission is being led by the Ministry of Commerce and Industry. Recently, which country has removed by the USA from the list of state-sponsored terrorism? USA sanction laga deta hai terrorism ke, jisse trade karna bahut difficult hota hai, finance receive karna from the international organization or international countries se loan वगैरह लेना बहुत difficult हो जाता है, ठीक है? So अभी थोड़ा relation को improve करने के लिए US ने ये initiative लिया है कि एक country मेरा भाई है, देखना ये रिसर की अभी रिसर ने बंद किया थी, देख लो यू आर करेंटली द ओनली पर्सन इन दिस कॉन्फ्रेंस. You are now muted. डुप्लीकेट स्ट्रीम अभी मत करना. कितना टाइम हो गया? एक बार मैं वो देख लूँ, बाकी चीज़ बंद कर दूँगा. अब मैं बंद करा गया. क्या करना भाई?